His center is in Santa Cruz and Juhu. He is a student of Dr. Lohia. He has learned acupuncture from him. He is a naturopath also. And he is awarded by Maharashtra government by Chief Minister in last year, that is in 2018. So let's welcome Mr. Santosh Pandey. Namaskar, dosto. बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का. अभी तक इतने सारे लोग पूरी तरह से अलर्ट होके रुके हुए हैं, इससे बड़ी बात और कुछ नहीं हो सकती. सिंस आई एम द जूनियर मोस्ट, तो मैंने रिक्वेस्ट किया था मुझे सबसे लास्ट में जान दिया जाए. थैंक यू डॉक्टर बी कुमार सर, अशोक जी, डॉक्टर अशोक सर हमारे बहुत खास मित्रों में से हैं. एंड इट्स माई प्लेजर टू प्रेजेंट माइसेल्फ ओवर हियर. सो माई टॉपिक इज वेरी इंटरेस्टिंग टॉपिक, दैट कॉल कोलो एंडोथेरेपी. तो सब लोगों को पता है एनीमा. Everybody is realizing over here. Many times people are asking what is the difference between colon and enema. So, dosto, actually, सही ढंग से देखा जाए, तो जिस तरह से life style है, जिस तरह से हमारी जीवन शैली है, खास करके शहरों में, तो इन चीजों की actually जरूरत है. अदरवाइज मैं कभी इस बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्गली एडवोकेट नहीं करता कि कभी भी किसी ऐसी चीज का आपको उपयोग किया जाए जो कि ऐसा लगने आपको लगे कि हमारे लिए इसकी आवश्यकता नहीं थी. लेकिन अब इतने सारे पेशेंट्स आते हैं हम लोग के पास, तरह तरह की बीमारियों को लेके आते हैं. अभी लास्ट सिक्स मंथ में हमने कम से कम 10 से 12 कोलोन कैंसर के पेशेंट देखे हैं. एंड इट्स सो सैड टू शेयर विद यू ऑल, it's very fatal. 80% sex means the patients are actually dying. 20% अगर ईश्वर उनके साथ है तो उनको बचाया जा सकता है. लेकिन मैं इस सब्जेक्ट को लेकर क्यों आया हूं यहां पर आपके सामने, क्यों शेयर करना चाहता हूं कि अगर हमारी जागरूकता है into taking our diet, proper diet, exercises and all about our lifestyle and all, so we can save many people. We can help lots of people, and since colon is something very effective, very easy to do, and it's something if you do, you can you will tell us or you will tell the experience, like जैसे अभी हमारे मित्र मिस्टर जानी ने दिखाया आपको कपिल का एक्सपीरियंस कैसा है, जिसको ऐसे नहीं दिखाया जा सकता, लेकिन इसका जो एक्सपीरियंस है बहुत सारे लोग शेयर करते हैं. And since we are running two centers, I'm telling you, like people are so happy, lots of people are getting relief from so many disorders like digestive system, तो ठीक है. उसके अलावा बहुत सारे chronic related, abdominal related patients, तो उसके बाद से जो है acidity, उसके अलावा IBS के cases, और जो तनाव आपके शरीर में एक बार constipated होकर feel होता है, उससे ज्यादा उसको बयान नहीं किया जा सकता. मैं आपको एक वीडियो दिखाना चाहूंगा. दिस इज फॉर अ हेल्दी गोलो में हेल्दी लाइफ स्टाइल लोगों के लिए है. After that, I'll say a little routine. The digestive system consists of all the organs involved in breaking down the food you eat, absorbing nutrients, and eliminating waste products. When you take a bite of food, your digestive system is activated automatically. In the stomach, the food is broken down into smaller pieces, and digestive juices are added. The now liquid food is passed onto the small intestine, where the nutrients are absorbed and digested. In the large intestine, also called the colon, water and salts are absorbed, causing the waste products to become firmer and turn into stool. The stool is then pushed through the intestine towards the rectum by a series of muscle contractions known as peristalsis. You have 3 to 4 major peristaltic movements each day. The time it takes for food to... So, this is the normal and general phenomenon of the body system. If somebody is very healthy, the system is like this. But आज के इस मॉडर्न युग में, अभी मुझे लास्ट टू लास्ट मंथ किसी ने एक बहुत इंटरेस्टिंग सा क्वेश्चन पूछा कि संतोष तू मुझे एक बात बता,
कि कभी किसी जानवर को चश्मा लगाते देखा, या कभी किसी जंगली जानवर को किसी डॉक्टर के पास जाते देखा? There was no question, no answer from my side. मनी क्यों? क्योंकि जितने हम मॉडर्न होते जाते हैं उतने हमारे पास बीमारियों का भंडार बढ़ता जाता है. और चूंकि हम लोगों ने बहुत सुबह से बहुत सारे सेशन सुने, बहुत इंटरेक्टिव रहा, बहुत इंटरेस्टिंग रहा, बट दिस इज समथिंग मैंने सोचा कि इसको टच किया जाए. रीजन क्या है? रीजन एक ही है कि हमको हमारे बेस्ट लाइफ स्टाइल में या हमारे बेस्टतम जीवन में एक्चुअली हमको समझ नहीं रहती है कभी कभी कि हम कैसे खाएं, कैसे पिए, कैसे रहें और किस तरह से अपना जीवन सुचारू ढंग से अपने आप को रखें कि हमको इस तरह की समस्या ना हो, कि हमें भी उन्हीं जानवरों से सीखने का चांस मिले. क्योंकि बहुत सारे पोजेस आप देखेंगे योगा के, बहुत सारे पोजेस देखेंगे लाइफ स्टाइल के, बहुत सारे आसन एक्सरसाइज के जो कि जानवरों से हमने सीखा है. एग्जाम्पल, अगर कोई कुत्ता बीमार हो आपके घर में हो, समझो आपके पड़ोस में हो, आपने कभी भी अगर उसको कुछ खिलाना चाहा तो कभी भी नहीं खाएगा. इवन टाइगर बाघ जो जानवरों को किल करता है और उनको खाता है, लेकिन उसको खाने के बाद एक टेक्निक है, उसको बोलते हैं बागी क्रिया. वो जाके घास खाता है, एक घंटे के बाद उसको उल्टी करता है. क्यों? क्योंकि उसको जितने न्यूट्रिएंट्स होते हैं उनको एब्जॉर्ब करना होता है, बाकी जो बेकार की चीजें हैं, जो वेस्ट है उनको निकाल के फेंक देना होता है. सेम चीज हमारे मनुष्यों में नहीं है. जैसे समझो मैं किसी का मित्र हूं, मैं कहीं गया और सब लोग बैठ के कुछ खा रहे हैं, मैंने एक घंटे आधे घंटे पहले कुछ खाया होगा, बोलेंगे तुझे खाना ही पड़ेगा, अगर आप तुमने खाया नहीं तो मैं तेरे से नाराज हो जाऊंगा. तो वो नाराजगी ना होए उसके चक्कर में हम कुछ ऐसी चीजें कर बैठते हैं कि दूसरे दिन हमको हाइपर स्थिति हो जाती है, कुछ नहीं तो लूज मोशन हो जाता है, या सुबह उठते हैं तो ऐसा लगता है आज मुझे पेट में तकलीफ है. तो दोस्तों इसके लिए इस चिकित्सा का होना बहुत जरूरी है, खास करके शहरी जीवन परिवेश में जिस तरह से हम लोग रहते हैं उनके लिए. कोलोनवास या उसको कोलोन हाइड्रोथेरेपी करते हैं, कोलोन इरिगेशन करते हैं, उसका होना बहुत इंपॉर्टेंट है. सो समथिंग अबाउट कोलोन हाइड्रोथेरेपी. सो इट्स एक्सटेंडेड एंड मोर कंप्लीट फॉर्म ऑफ एन एनिमा. एनिमा में वी आर यूजिंग 1 से 1.5 लीटर तक पानी यूज करते हैं, और जब हम कोलोन इरिगेशन करते हैं वी यूज समवेयर 30 to 45 लीटर ऑफ द वॉटर. मीन्स राइट फ्रॉम स्टार्टिंग टू एंडिंग पार्ट ऑफ द एनिमा कोलोन वी क्लियर विद द वॉटर एंड इट शुड बी प्योर वॉटर. अभी कुछ फैशन है, कुछ लोग तरह तरह के एनिमास करते हैं, कुछ मेडिसिन यूज करते हैं, कुछ कुछ कॉफी एनिमा से लेके बहुत सारी, तो सबकी अपनी अपनी पहचान है, उस हिसाब से काम करने के हिसाब से. बट रेक्टम इज समथिंग व्हेन यू इंसर्ट समथिंग इनसाइड दैट शुड बी वेरी क्लियर, नीट, क्लीन, जस्ट बॉइल्ड एंड देन नॉर्मल नॉर्मल टेम्परेचर का वाटर अगर हम यूज करते हैं दैट इज रियली वेरी बेनिफिशियल. एंड देन दिस इज जेंटली इंड्यूस्ड वार्म वाटर एज आई टोल्ड यू. हाइड्रेट द कोलन, मतलब आज के डेट में जिस तरह का हमारा लाइफ स्टाइल है, जिस तरह से हमारे फूड हैबिट्स है, मेनी अ टाइम्स वी आर सीइंग दैट हाइड्रेशन पार्ट ऑफ द बॉडी और हाइड्रेशन पार्ट ऑफ द कोलोन इज एक्चुअली गॉन. उसकी वजह से जो पेंसिल से जो कोलोन के मूवमेंट होने चाहिए दे आर गेटिंग वीकर डे बाय डे. वेस्ट इज सॉफ्टेन एंड लूजन. जब आप कोलोन प्रक्रिया को सुचारू ढंग से करते हैं तब उसके बाद आपका जो मोशन है, जो वेस्ट है, जो स्टूल है, तो इसके प्रेसेस होते हैं धीरे धीरे करके कम होते जाते हैं एंड इट बिकम्स नॉर्मल. इवैक्यूएशन इज थ्रू नॉर्मल पेरिस्टाल्सिस. तो उसमें क्या होता है कि जो नॉर्मल जो मूवमेंट ऑफ द कोलोन है स्टार्ट वर्किंग, योर इंटेस्टाइन गेट्स मोर क्लियर है. अलोंग विद दैट इन आयुर्वेदा आई विल से कि लार्ज इंटेस्टाइन इज द प्लेस ऑफ वाटर इन आवर बॉडी. इसका मतलब वात से जितनी भी तरह की बीमारियां होती हैं, वायु से जितनी भी तरह की, जैसे आप चाहे नी पे ले लो, बैक पे ले लो, इवन समटाइम वायु से रिलेटेड प्रॉब्लम माइग्रेन इज देयर आल्सो, लॉट्स ऑफ पेशेंट्स आर कमिंग ड्यू टू इंडाइजेशन से रिलेटेड प्रॉब्लम लेके आते हैं, उनको मोस्टली माइग्रेन की शिकायत होती है. तो ऐसे केसेस के लिए जब आप इस तरह की ट्रीटमेंट करते हैं उनका आपको बहुत सारा फायदा होता है. गुड थिंग इज दैट दिस थेरेपी इज USFDA अप्रूव्ड. अगर USFDA ने किसी चीज को अप्रूव किया है
तो खाली आपको क्या देखना है कि एप्रोप्रिएट ट्रेन प्रॉपर ट्रेन डॉक्टर्स या थेरेपिस्ट से जो ऑपमेंट लेते हैं तो आपको किसी तरह का फिक्र करने की जरूरत नहीं होती है. तो दिस इज समथिंग लाइक एज यू टोल्ड यू. एंड क्या होता है कि जब भी कई बार ऐसा होता है कि हमने कई लोग ऐसे कंप्लेन करते हैं कि जब भी मैं क्वेश्चन करता हूं तो मेरा पेन क्लियर नहीं होता है. बहुत सारे लोगों का ऐसी शिकायत है. हम उनको 1-3 बार का कोलोन उनको सजेस्ट करते हैं. एंड बिलीव मी लॉट्स ऑफ पेशेंट्स आर वेरी हैप्पी बिकॉज दे आर गेटिंग वेरी गुड हेल्थ आफ्टर द टेकिंग द कोलोन सेशंस. एंड दिस इज समथिंग वेरी गुड ट्रीटमेंट फॉर देम. यस सी यू कैन सी अनहेल्दी एंड हेल्दी कोलोन. And this is something which actually after getting treated people or whatever the things you are seeing over here, इस तरह से ये तो शायद थोड़ा ज़्यादा दिखाया गया होगा because of the thing, but इसके अलावा से system is same. जिसको जब आप जितनी तरह की उसमें तकलीफें देखते हैं, तो उसके नाते जिस तरह का ये picture आपको दिखाया जा रहा है, मतलब इसके बाद ये जब इतना constipation होता है, इतने लोगों को gases बनते हैं, इतनी बेचैनी होती है, उनको इतना stress होता है. I'm seeing lots of patients that are complaining. Because constipation, they are not getting proper sleep. The stress is too much. उनका जो focus है अपने काम पे, वो भी नहीं रह जाता है. As I told you, this equipment what actually we are using, this is like satellite operated. Sometimes पहले सबसे पहले पता करना जरूरी है कि this pain is due to gas or due to constipation. Then only we can go for. Recent history of GI or rectal bleeding. अगर किसी को पाइल्स हो लाइक फिशर्स हो फिशुलर हो तो उसको मोस्टली हम लोग नहीं करते हैं. या एक साल के पहले अगर हुआ हो देन वी कैन परफॉर्म इट फॉर वन सेशन एट लीस्ट. और कंजेनिटिव हार्ट फेलियर उसमें हम लोग पूरी तरह से इसको ना बोलते हैं बिकॉज दिस इज आल्सो देयर विल इन्वॉल्व इन दिस केस. एंड या I'll get back to you after that. So, uncontrolled hypertension. अगर किसी को बहुत high BP रहती हो तो हमको ध्यान देना है. Before taking for the treatment, we check the BP of the patient. If it's higher than, we don't take that. And then carcinoma of the rectum, I told you. Abdominal surgery. अगर किसी की surgery हुई हो, एक साल minimum हमको wait करना पड़ता है for this. So, this way we perform the colonoscopy. Along with that. पेशेंट को देखना है. पेशेंट के पल्स चेक करते हैं, बीपी चेक करते हैं, उनके सारे रिपोर्ट चेक करते हैं. और अभी तक जो हमको सबसे ज्यादा बेनिफिट्स मिलते हैं कोलोन में, ऑफ कोर्स डाइजेस्टिव सिस्टम रिलेटेड प्रॉब्लम्स के लिए, अलोंग विद दैट वी आर ट्रीटिंग लॉट्स ऑफ डायबिटीज पेशेंट्स. बहुत अच्छे रिजल्ट आते हैं. वेट के लिए बहुत ही बढ़िया ट्रीटमेंट है. वेट लॉस में हमको बहुत रिजल्ट मिलते हैं इससे. उसके अलावा जनरल हेल्थ के लिए अगर किसी को किसी भी तरह का प्रॉब्लम हो, कहा जाता है कि 80% प्रॉब्लम आपके पेट से होके गुजरता है. तो अगर किसी का भी बोला जाए कि अगर किसी को भी कॉन्स्टिपेशन ना हो या डाइजेस्टिव सिस्टम पूरी तरह से सही हो तो बहुत सारी बीमारियों से बचा जा सकता है. और हमने लगभग अब तक 2000 से ज्यादा हाइड्रोकोलोन के पेशेंट देखे हुए हैं और अभी तक हमको इस तरह से कभी कोई कंप्लेंट नहीं है. एक दो को होता है जो मैं आपको बताना चाहता हूँ. नेक्स्ट डे किसी किसी को थोड़ी वीकनेस होती है. फॉर देम वी डू सम अदर प्लान ऑफ द फूड. सो अगर किसी को इस तरह की जरूरत पड़ती है तो उनसे क्वेश्चंस करते हैं या आपको फोन करते हैं तो उनको उस तरह से प्लान बनाते हैं. थैंक यू. बट समटाइम इट्स रिस्की आल्सो. इट बिकम लाइक रेक्टल रप्चर एंड ऑल. So we need to be very careful for that. This is the thing when you start the treatment, we need to take proper history of the patient. Thank you. Any other question? आपको बताया लास्ट में जो मैगजीन है उसमें मेरा नंबर है गीता ठक्कर. आप मुझे व्हाट्सएप कीजिएगा. आपको गीता नंबर चाहिए मैं आपको फॉरवर्ड कर दूंगी. ठीक है.